नमस्कार मुलान मराठी एंड मैथ्स मध्य तुम्हें स्वागत है गेल से अपन नाटवंडा पत्र बगित नाटवंड ग्रैंड चिल्ड आज हम उसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे प्रश्न पहला आकृत्या पूर्ण करा ये टेक्स्ट के नीचे टेक्स्ट में आफ्टर आग, लेसन्स के जो क्वेश्चन हैं तो ले स्टार्ट फर्स्ट है लेखका ने शाचे बागे मनसोक्त मजा तो ऑथर जो है उन्होंने स्कूल के जो बाजू में गार्डन था उसमें क्या क्या फन एक्टिविटीज किए हैं मनसोक्त खेलने टू प्ले फ्रीली उदड़ने रन अराउंड झाड़ावर चढ़ने क्लाइम ट्रीज पावस चिंब भिजने बारिश में भीगना नेक्स्ट है लेखका सुट्टी मजेशीर अनुभव पक्षांचे चिवचिवने थवे नहाने आवाज जंगल में जो अनग, अलग अलग एनिमल्स uh, के आवाज आते हैं वो सुनने सुनना थर्ड तीसर श्रका परस्पर संबंध वाढ़ी महती देना सो थर्ड मिलेनियम में, so, third, third millennium में Uh, जो uh, uh, क्या बोलते हैं कम्युनिकेशन वेज ऑफ कम्युनिकेशन क्या है संपर्क माध्यम दलन वलन व संदेश वहन दलन वलन मीन इंफ्रास्ट्रक्चर ट्रांसपोर्ट क्वेश्चन टू एका ए वन वर्ड में लिखना है लेखक जीते शिकले ते गाँव सांगली लेखकाला मिळालेला पुरस्कार अर्जुन पुरस्कार खास व्यायामासाठी शब्दात उत्तरे लिहा लेखकाने सांगितलेले व्यायामाचे महत्व स्पष्ट करा एक्सप्लेन द इम्पॉर्टन्स ऑफ एक्सरसाइज लेखक म्हणतात की व्यायाम हे जेवणासारखेच नियमित असावे ऑथर कह रहे हैं कि एक्सरसाइज ये खाना खाने जैसे ही रेगुलर होना चाहिए वेड़ नस्लैची सबब न देता दर रोज व्यायाम करावा टाइम नहीं है ये एक्सक्यूज न देते हुए रोज एक्सरसाइज करनी चाहिए कोनता ना कोता खेल खेलने हा व्यायाम है कोई ना कोई कुछ तो गेम खेलना ये भी एक प्रकार का एक्सरसाइज ही है व्यायामा शरीर तंदुरुस्त रहते मन प्रसन्न होते so, वर्जिस के वजह से बॉडी फिट रहती है शरीर फिट रहता है और मन प्रसन्न रहता है खेल अपने स्वावलंबी तो और निर्णय क्षमता वाढ़तो तुम्हारा शब्द so, स्पोर्ट्स है वो हमें सेल्फ रिलायंट बनाता है और अपने डिसीजन टेकिंग एबिलिटी बढ़ाता है तो तुम्हारे ओपिनियन लिखो को ही आवड़ता खेल खेला हवा तो जो भी खेल अच्छा लगता है वो खेलना चाहिए खेल खेलने मु अपने जीवनाला शिस्त लगते सो so, अगर जब हम वेन एवर वी प्ले सर्टन स्पोर्ट्स वी हैव अ डिसिप्लिन इन अवर लाइफ खेला मुदे, संयम व निर्णय घेना की क्षमता वाड़ते संयम मीन्स पेशन्स और निर्णय मीन्स डिसीजन तो संयम भी बढ़ता है और डिसीजन अबिलिटी भी बढ़ती है खेलता अपन स्वतः निर्णय घेतो सो जब हम खेलते है, तो हैं तो डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन वी टेक डिसीजन आत्मविश्वास व स्वावलंबन निर्माण होते तो जब हमारा डिसीजन जो जो डिसीजन करेक्ट आया तो हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता है और बाय चांस अगर डिसीजन रॉन्ग आया तो हम उस रॉन्ग डिसीजन से सीखते हैं कि हमें नेक्स्ट टाइम कौन सा आ, कौन सी मिस्टेक फिर से नहीं करनी चाहिए उससे स्वावलंबन सेल्फ रिलायंस बढ़ता है गमती नजराना नजराना मीन्स गिफ्ट आमनारे निसर्गातील घटक व त्याच संदर्भातील तुम्ही अनुभवलेली एखादी घटना याविषयी माहिती सांगा सो गमतीचा नजराना मीन्स गिफ्ट है नेचर में ने। और तुमने कुछ एक्सपीरियंस किया है इसके बारे में बताइए आप खुद का एक्सपीरियंस भी लिख सकते हो मैंने यहाँ पे मेरा लिखा है गणपति झा कोकनाथ गेल्यावर डोंगर नदी सूर्योदया के सौंदर्य अनुभव ले सो कोकन में जब गणपति सीजन होता है भाद्रपद मंथ में ओके तो गणपति के दिनों में कोकन बहुत ही सुंदर लगता है सचता है वो बारिश हो रही होती है बहुत ग्रीनरी होती है और नदी बह रही होती है ग्रीन माउंटेन्स होते हैं सब जगह पे हरियाली और एक अलग से बारिश का जो स्मेल होता है बहुत ही प्यारा लगता है सूर्योदय सूर्यास्त सनराइज सनसेट का अलग अलग हम नेचर की ब्यूटी देख सकते हैं निसर्गातील रंग कलर्स गंध फ्रेग्रस और शांतता कामनेस हमारे मन को प्रसन्न करते हैं सोलेटी एक वचन, वचन। so, एक वचन पुस्तक अनेक वचन पुस्तके एक वचन गांव अनेक वचन गावे एक वचन मैदान अनेक वचन मैदान so, एक मैदान अहा मैदान Okay. नदी नद्या सो तो यहाँ पे द हाफ होगा और उसको वाचा व त्याग आधारे तकता पूर्ण करा तो नाम सर्वनाम विशेषण क्रियापद हमें डालने हैं सो लेट्स डू इट सांगली महाराष्ट्र के गाँव है तो सांगली okay, है, आ, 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 नाम हो गया गांव ये भी नाम हो गया और अभी महाराष्ट्र है तो महाराष्ट्र होगा ये गांव के बारे में कुछ बात बोल रही है इसीलिए ओके अदरवाइज महाराष्ट्र विल बी नाम और देन हे, हे जो है ये सर्वनाम है ओके आहे, हे, आहे। सांगले का आ, का है काय आणि वाइट काय हे